अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफीरा। मैं तहसीन। और आप देख रहे हैं अफीरा तहसीन रिएक्शन। तुर्की फाइटर जेट्स और तुर्की फाइटर जेट्स की टेक्नोलॉजी में बहुत आगे जा रहा है माशाल्लाह। और उनके जो अनमैन्ड किजल अलमाई जो प्रोजेक्ट है, उसके अलावा जो उन्होंने फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट बनाया है उसके बारे में अभी हमारे पे एक वीडियो आई है, उसका जो उसका भी टाइटल बहुत ही जो है मुझे अच्छा लगा। उसमें ये कहा गया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है, तुर्की लॉन्चेस न्यू जेट फास्टेस्ट एवर। यानी कि उन्होंने एक नया जेट मुतारिफ करा दिया है और जो कि बहुत तेज़ है, जिसको तेज़ का मतलब कहते हैं कि इतना तेज़ कि पल भर में कहीं से कहीं पहुंच सकता है और कोई भी डिफेंस सिस्टम उसके आगे जो है वो हार सकता है क्योंकि उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होगी। और हमने बहुत सारी एनिमेशंस देखी हैं इस तरह की कि जिसमें ऐसे दिखाया जा रहा है कि इस तरह इस पर काम हो रहा है, लेकिन अब वो जो है उनको लॉन्च किया जा रहा है या उनकी असेंबलिंग दिखाई जा रही है। कुछ फाइटर जेट्स ऐसे थे जिन्होंने जो है स्पीड ऑफ साउंड को हराया था, F-16 F-18 जितने भी स्पीड ऑफ वो इतनी ज्यादा तेज जाते थे। इन फाइटर जेट्स के ऊपर हो रहा है कि स्पीड ऑफ लाइट को भी हरा सकें, जो कि बहुत ज्यादा लीथल हो जाएगा क्योंकि लाइट की स्पीड आपको पता है कि बहुत ज्यादा तेज होती है। तो अभी हमारे पास वीडियो है, इसमें देखते हैं कि इस वीडियो में क्या क्या बताया जा रहा है और फौरन चलाते हैं। इंटरेस्टिंग होगी बिल्कुल। The TAI TF-X Turkish Fighter is a stealth twin-engine all-weather air superiority fighter in development by Turkish Aerospace Industry. TAI TF-X? TF-X. ये मैंने first time नाम सुना है. TAI TF-X? ये कौन से वाला था? The TAI TF-X Turkish Fighter is a stealth twin-engine all-weather air superiority fighter in development by Turkish Aerospace Industries TAI and BAE Systems as its sub-contractor. The aircraft is planned to replace F-16 Fighting Falcons of the Turkish Air Force and to be exported to foreign nations. TAI CEO Temel Kotil stated that the TF-X will be unveiled by March 23, 2023 and make its maiden flight by 2025. Development. On 15 December 20 उनके हाथ नहीं थे और वो फेस मुंह से डिजाइन कर रहे हैं। इनक्लूड है, यस, हैट्स ऑफ। वो उनके हाथ नहीं है और वो मुंह से उसके पूरा स्केच बना के, ये वाकई में इन्होंने स्केचिंग की है। मैं जरूर बताएगा, ये तो हमें नहीं पता था कि इनके डिजाइनर कौन है, इसने स्केच को, क्योंकि स्केच मेन चीज होती है क्योंकि वही आपके सारे रूल्स को डिफाइन करती है कि किस तरह के कितना वेट होगा, कितना बड़ा होगा और किस तरीके से उसको डिजाइन किया जाए कि हवा को किस तरह से वो अपनी हाइट कितनी अचीव कर सकता है। बहुत सी चीजें इसमें टेक्निकल चीजें हैं। इनके बारे में प्लीज बताइए कि कौन है, हम इनके बारे में भी सुनना चाहेंगे और देखना चाहेंगे ये कौन है, डिजाइनर कौन है, उनके बारे में हमसे वीडियो जरूर शेयर करें। On 15 December 2010, Turkey's Defense Industry Executive Committee, SSIK, decided to design, develop, and manufacture a national next-generation air superiority fighter, which would replace Turkey's F-16 fleet and operate with other critical assets, like the F-35 Lightning II. In 2011, Turkey's Undersecretariat for Defense Industries SSM, now known as the Presidency of Defense Industries SSB, the procurement agency for the Turkish Armed Forces, signed an agreement with TAI for the conceptual development of basic capabilities. The TAI TF-X Turkish Fighter. On 13 March 2015, the Turkish Undersecretariat for Defense Industries, SSM, officially issued a request for information to Turkish companies, which had the capability to perform a genuine design, development and production activities of the first Turkish fighter aircraft to meet Turkish Armed Forces' next generation fighter requirements, signaling the official start of the program. Engine TAI TF-X. Yes.
इंजन On 20 January 2015, Aselsan of Turkey announced that it had signed a memorandum of understanding with Eurojet, the manufacturer of the EJ-200 engine used in the Eurofighter. Typhoon.The announcement also stated that a derivative of the EJ-200 will be used in the TF-X program.The two companies will additionally collaborate and co-develop engine control software systems and engine maintenance monitoring systems. और इंजन का तो हमें पता है कि सलसल ने बनाया था और सलसल ने रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और बहुत अरसे से बना रहे थे. हमने एक फिल्म भी है इस पर, तुर्किश फिल्म भी, जिसमें दिखाया जाके इंजन पे काम हुआ है लेकिन वो थोड़ा सा ओके ख़त्म हो गया. जैसे अब गाड़ी बनाई है तुर्की ने, तुर्किश मेड है. वाह सीरियसली बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा है. माशाल्लाह अल्लाह नजरे बद से महफूज रखे. हम तो यही दुआ करते हैं और बहुत ज़्यादा चीज़ें बना रहे हैं. स्पेशली ये जो चीज़ है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी तुर्की के लिए, क्योंकि तुर्की हमेशा इसी चीज़ में मार खा रहा था, क्योंकि F-16 और F-17 थे इसी के अंदर वो चल रहे थे. लेकिन फाइटर जेट्स बहुत आगे एडवांस चले गए थे, तो जो कमी थी तुर्की की वो उसने पूरी कर ली है और वो बिल्कुल अब तैयार है और हर किस्म के ख़तरे से निपटने के लिए. क्योंकि जो टेक्नोलॉजी उनके रेडार सिस्टम, उनका लेज़र सिस्टम, उनका ड्रोन सिस्टम, उनका अब ये फाइटर जेट्स और उसके अलावा वो सब मरीन और सब चीज़ें और उनका कोस्टल जो गार्ड्स हैं वो बहुत बहुत हैवी, उनकी टेक्नोलॉजी बहुत ऊपर चली गई है. तो बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया माशाल्लाह. यानी कि जिस क्योंकि तुर्की एक ऐसा मुल्क है जिसको सारे बॉर्डर्स लगते हैं और बहुत सारे और जिसकी वजह से उसको अपनी सिक्योरिटी, उसको अपनी नेशन की, अपने बॉर्डर्स की, अपनी हर चीज़ की सिक्योरिटी और उसी पे वो देखे वो ज़्यादा काम कर रहा है. जिस चीज़ से उसको नुकसान हो रहा था उसी पे उसने काम किया ताकि अपने लोगों को, अपने मुल्क को महफूज बनाया जाए. बिल्कुल. तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है किसी मुल्क को मुस्तकम और उसको अपने आप जब वो एक कॉन्फिडेंस मुल्क में आता है कि हम हर चीज़ बना सकते हैं, हम हर टेक्नोलॉजी को प्रोड्यूस कर सकते हैं, हम बहुत ज़्यादा अब ताकतवर भी हैं, हम पे कोई हमें कोई तंग भी नहीं करेगा. तो यही मेन चीज़ होती है जिससे आप मुल्क जो है वो ऊपर जाते हैं. और अपने लोगों पे भरोसा करना. बिल्कुल. अपने लोगों पे, अपने टेक्नीशियंस पे, अपने साइंटिस्ट पे, इंजीनियर्स पे भरोसा किया और उन्होंने अपना भरोसा नहीं तोड़ा और इस चीज़ को नया रूप दिया और वो पूरी दुनिया में चौंक गए सब. बिल्कुल. हैट्स ऑफ उन सबके लिए, सारी टीम्स के लिए, जितने लोगों ने चीजों पे मेहनत की है. बहुत बहुत मुबारकबाद हमारी तरफ से. थैंक यू सो मच. जो लिंक शेयर किया है इसका ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इनको जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज हमें भी लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और वीडियोज को शेयर किया करें. मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ. तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घरों में महफूज रहिएगा. अल्लाह हाफिज. अल्लाह हाफिज.